अगर आपको अक्सर बलगम रहता है, बहुत बलगम और खांसी है, तो इस चाय को सिर्फ एक बार जरूर इस्तेमाल करें, सिर्फ 3 दिन तक, और बलगम से जान छुड़ा ले। इसके लिए आपको 3 चीजों लेनी है: आंवला, दालचीनी, पुदीना। इन सब को खुश्क करके उनका पाउडर बना ले। फिर अपने 3 कप पानी में तीनों पाउडर को 2-2 चुटकी डालकर 10 मिनट पकाना है, और 1 कप में डालकर 1 चम्मच शहद मिलाना है, और रात को सोते वक्त पीना है। आपकी खांसी और बलगम बिल्कुल खत्म हो जाएंगे।